अभी मैं आपको देने वाला हूँ प्राइवेट चार्टर प्लेन में बैठने की फील। यहाँ पे ऐसे चढ़ना पड़ेगा, ये देखो पैर रखने का है, इस पे रखता हूँ पैर और यहाँ चढ़ना पड़ेगा। और भाई मैं लिटरली प्लेन के विंग पे खड़ा हूँ फिलहाल एक्चुअली में। ये देखो ये प्लेन का विंग है भाई, इस पे खड़ा हूँ। ये खुलेगा क्या? आप पीछे बैठे हो। हाँ जी ओके, इस साइड से चढ़ना था भाई। और हाँ जी, और ये आ गया हूँ मैं भाई प्लेन के अंदर। ओके